क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी छत पे से आपको कोई देख रहा हो लेकिन लाख कोशिश के बाद आप उसे ना देख पा रहे हो। 2001 में दिल्ली में कुछ ऐसा ही हुआ। लोगों ने देखा कि एक छोटा काला चमकती लाल आंखों वाला प्राणी तेजी से छतों पर कूदता और खिड़कियों को खरोच कर निशान छोड़ता और गायब हो जाता। संपूर्ण दिल्ली दहशत में आ चुकी थी। दुकानों ने जल्दी बंद करना शुरू किया और स्कूलों में छुट्टी हो गई। और ये सारी बातें रियल थी। पुलिस और मीडिया को भी कोई सबूत नहीं मिल रहा था। कुछ कहते थे कि ये इंसान नहीं कुछ और है। अप्रैल तक मंकी मैन अचानक गायब हो गया, लेकिन जिन लोगों ने उसे देखा उनके डर और निशान आज भी जिंदा है। उनकी यादें और उनकी रातें अभी भी नहीं भुलाई जा सकती है। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।